फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। माय नेम इज़ राहुल। आज हम बात करेंगे टिनिटस के बारे में। ये होता ऐसा है इसमें कि आपके ईयर्स में से, कानों में से आवाज़ आती रहती है, आपको सुनता रहता है नॉन स्टॉप आवाज़, ऐसे ऐसे आवाज़ आती है या टर करके नॉन स्टॉप आपको सुनता रहता है। दिन रात ये आवाज़ आती रहती है। कुछ लोगों को इतनी ज़्यादा आती है कि रात को वो अगर सोए भी हों, पहले तो उनको नींद आती नहीं है, अगर नींद आ भी जाए तो वो बीच में उठ जाते हैं, इतना ज़्यादा लाउड होती है कुछ लोगों की। ये काफ़ी डिस्टर्बेंस क्रिएट करती है और इसकी वजह से कुछ लोगों को हेडेक होना शुरू हो जाता है। वो कहते हैं ये इतना ज़्यादा नॉइज़ आती है कि वो कोई काम नहीं कर पाते, कोई कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते। तो इसका कुछ रीज़न होता है छोटा सा। एक तो आपका जब इंसुलिन हाई होता है तब ये होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। जब आपके ब्लड में शुगर ज़्यादा है तब ये टिनिटस की प्रॉब्लम होती है। और दूसरा सल्यूशन इसका ये है कि अगर आप विटामिन B1 लेते हैं, विटामिन B1 का एक स्पेशल फॉर्म आती है, विटामिन B1 का बेंफोटोमाइन करके आती है। वो फैट सॉल्युबल विटामिन है एक, वो आपको अमेज़ॉन से आप बाय कर सकते हैं। वो आप लीजिए, उससे भी ये बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। तो इंसुलिन ठीक करने के लिए आप कीटोजेनिक डाइट ले सकते हैं और इंटरमिटेंट फास्टिंग कर सकते हैं। ये 3 चीज़ें आप करिए तो आपको बहुत जल्दी इफ़ेक्ट होगा। एक तो विटामिन B1, दूसरा कीटोजेनिक डाइट और तीसरा इंटरमिटेंट फास्टिंग। ये 3 चीज़ें आप करिए। ये एक्चुअली नर्व रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। जब आपका इंसुलिन बढ़ता है ना तो नर्व्स को भी वो थोड़ा स्लो डाउन कर देता है। एक्चुअली जब आपका इंसुलिन ज़्यादा पड़ता है तो कई बार ये आपके हाथों में नमनेस सी आ जाती है, तो ये वही वाली प्रॉब्लम होती है। तो आप इसका ये सलूशन करिए, बहुत जल्दी ये ठीक हो जाता है। आपको मेरा आज का टॉपिक कैसा लगा? आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।